एक बात याद रखो, अगर आज आप खामोश बैठे रहेंगे तो कल कोई आकर बोलेगा इनको यहां से भी उठा दो, इनको डरा दो। मेरा पैगाम यही है कि वोट की अहमियत को समझो। ये जमहूरियत है और जमहूरियत में आपको अपना वोट डालना पड़ेगा। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। जीत हार का फैसला तो जमीन व आसमान का खालिक करता है, मगर हमारा काम कोशिश करना है। अगर आप बोलेंगे या अल्लाह अल्लाह बस को कामयाब कर दे, आमीन सब बोलेंगे, फिर वोट डालते खत बोलेंगे मैं डाला तो इन्हें जीतता क्या, फिर दुआ कहीं करे। दुआ करे तो निकलना, घर में मस्जिद में दुआ कर दे अल्लाह मेरे हालात को सुधार दे, तो अल्लाह भी क्या बोलता, तू जा मैदान में, मैं तेरी मदद करूंगा, मगर तू अपनी दुआओं को भी तो आजमा ले। तुम दुआ करके निकलते, उसके बाद क्या क्या होता कि भाई कैसे हालात होते कि हालात नहीं बदलने वाले। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू करोगे हालात बदलना शुरू हो जाएंगे। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू होगे अंधेरा छटना शुरू होगा। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू होगे जालिम बोलेगा कि अब ये लोग उठ रहे हैं, जालिम में डर पैदा हो जाएगा। जिस दिन तुम वोट डालना शुरू करोगे तुम्हारे इलाके बस्ती में तरक्याती काम शुरू हो जाएंगे। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू करोगे कोई तुमसे बेइज्जती नहीं करेगा। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू करोगे कोई हिजाब के नाम पर मेरे बच्चियों के सर से पल्लो नहीं खींच सकेगा। तुम जिस दिन वोट डालना शुरू करोगे तुम अपनी एक ताकत को पैदा कर दोगे, तुम लीडर बन जाओगे। ये काम आपको करना है मेरे गयूर नौजवानों। ये लड़ाई तुम्हारी है, ये लड़ाई मेरी भी है, मगर मेरी जिंदगी कितनी बाकी वो अल्लाह जानता है। मगर फ्यूचर तुम्हारा है, मुस्तकबिल तुम्हारा है। हम नहीं चाहते कि हम जो अपनी जवानी में तकालीफ उठाए वो तुम उठाओ। इसीलिए तुम्हारी जवानी को, तुम्हारे बुढ़ापे को, तुम्हारी औलाद को तमाम चीजें मिले जो हमको नहीं मिली, क्योंकि हमारे पास सियासी ताकत नहीं थी। हम सिर्फ 50 साल से वोट डालने वाले बन गए, वोट लेने वाले नहीं बने। जब इलेक्शन आता ये बात बोल दी जाती सेकुलरिज्म को जिंदा रखो। अरे कौन सा सेकुलरिज्म जिंदा है? मैं संविधान के आईन के सेकुलरिज्म को मानता हूं, मैं सियासी सेकुलरिज्म को अपनी जूती पे भी नहीं रखता हूं। जब इलेक्शन आता ये बात बोल दी जाती सेकुलरिज्म को जिंदा रखो। अरे कौन सा सेकुलरिज्म जिंदा है? मैं संविधान के आईन के सेकुलरिज्म को मानता हूं, मैं सियासी सेकुलरिज्म को अपनी जूती पे भी नहीं रखता हूं। संविधान के सेकुलरिज्म को, कॉन्स्टिट्यूशनल सेकुलरिज्म को मानता हूं। अब आप देखो ये कौन सा सेकुलरिज्म है कि कल देश के वजीर आजम प्रधानमंत्री मोदी कह रहे कि जब आप वोट डालेंगे तो बजरंग बली का नारा मार के वोट डालना। आप बोलो ये कौन सा सेकुलरिज्म है? तो आज क्या हुआ, आज मैं देखा कि कांग्रेस के जो कर्नाटका के प्रदेश अध्यक्ष है डीके, क्या नाम है? हाँ, डीके शिव कुमार, उन्होंने ये बोल दिए कि अगर कांग्रेस सत्ता में आएगी तो हम और हनुमान मंदिर को बनाएंगे। बोलो आप, अगर मैं आज खड़े होकर तकरीर में बोला पूरे कर्नाटका के गरीबों और मजलूमों तुम 10 तारीख को वोट डालने जाएंगे तो पहले अल्लाह अकबर का नारा लगा के बटन दबाओ, तो ये पूरे मीडिया वाले बोलेंगे ओ ओवैसी उधर लेके चले गया। तुम्हारे पप्पा बोले तो कुछ नहीं बोलेंगे, पप्पा बोले ना कल, मीडिया वाले गूंगे हो गए। नहीं उन्होंने बोल सकते, ओवैसी नहीं बोल सकता। फिर डीके बोल रहे अगर कांग्रेस पावर में आ गई तो हम इतने मंदिरा बना देंगे।
वीरप्पा मोइली कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर, लॉ मिनिस्टर भी थे यहां पर भी, दिल्ली में भी। उन्होंने बोले नहीं, बजरंग दल पे हम नहीं लगाते बैन। अब ये जितने हमारे लोग इनके कांग्रेस के चमचे, ओवैसी साहब हम लोग बैन कर रहे। मैं बोला पागल है, मेरे को चॉकलेट दे रहे, तुम मेरे को लॉलीपॉप दे रहे, पहले तुम्हारी गाजर की पुंगी कांग्रेस की बजा ले, खुश हो जा तो जा। आज वीरप्पा मोइली क्या बोले, नहीं लगता बजरंग दल पे बैन। उन्होंने बोले आज देखो जाके, हमारे लोग अरे बोल दिए रे भाई, बोल दी तो खुश, ऐसा खुश जैसा आसमान से गुलाब जामुन गिरा इनके मुंह में। ये तुम्हारी खुशी नहीं है, तुम्हारी बेबसी है, तुम्हारी कमजोरी है, तुम्हारी बुज़दिली है। अरे डरना किसी के बाप से नहीं, सिर्फ अल्लाह से डरो। उन्होंने बैन लगाते, इन्हों खुश हो रहे, बैन लगाए तो क्या होता रे। अब तो वो भी नहीं लगने वाला। डीके शिव कुमार बोल दिए कि हम इतने मंदिर बनाएंगे, हनुमान मंदिर। क्या आप नहीं चाहते कि अल्पसंख्यक समाज के मुसलमानों का जो तालीम में पीछे हैं, उनके लिए स्कूल खोले जाए? आप नहीं चाहते स्कूल नहीं होना आपको? और क्या आप नहीं चाहते कि कर्नाटका में, आपको जानकर हैरत होंगी कि ऐसे कई बच्चे हैं जो क्लास 2 और क्लास 3 में हैं, मगर उनको पढ़ना लिखना बराबर नहीं आता। और डीके शिव कुमार बोल रहे कि हम जो है, क्या बोले वो, वी हैव अ कमिटमेंट टू द डेवलपमेंट ऑफ Anjaniya temples across the state. If the Congress party comes to power, our party will also prioritize the construction of new Hanuman temples in various parts of the state. अब आप बोलिए, ये सॉफ्ट हिंदुत्व नहीं है तो क्या है? ये सॉफ्ट भी नहीं है, हार्ड हिंदुत्व है ये। और वो कांग्रेस के जो लोग जो उनकी गुलामी करने से थकते नहीं, अब बोलो जवाब दो, अब बोलो जवाब दो। डीके के बयान पर आप जवाब दो, आपको क्या बोलना है? मुझे तो गाली देते ना, खैर मुझे परवाह नहीं है, तुम क्या गाली देते दो मेरे को। तुम बी टीम बोलते मुझे, सी टीम बोलो, डी बोलो, ई बोलो, एफ बोलो, क्या बोलते बोलो। तुम अलीफ बे ते से जीम चीम है कै सब बोलो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरी रिज़्क़, मेरी इज्जत, मेरी जिल्लत का मालिक तुम नहीं हो, अल्लाह है। बोलो तुम कितना बोलते बोलो, तुम थक जाएंगे, तुम्हारी जबान थक जाएंगी, तुम्हारा वजूद खत्म हो जाएगा, तुम्हारी नस्लें खत्म हो जाएंगी, मगर असदुद्दीन ओवैसी जब इस दुनिया में जिंदा भी रहेगा और जब जाएगा तो अल्लाह मुझ जैसे लाखों लोगों को पैदा करेगा, देखना तुम।